بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونسلم ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم وقال تبارك وتعالى ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحكمة ضالة المؤمن فمن وجدها فهو أحق بها أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين قابل احترام سامعین اکرام جناب چیئرمین بورڈ آف ٹرسٹی قمر زمان منہاس صاحب ٹرسٹی انچارج شاہیوان مسجد حاجی محمدی صاحب صاحب اور ہمارے معزز ممبران ٹرسٹ جناب سعید الدین صاحب امام خیل صاحب اور ان کے فرزندان دنیا امین اور ابراہیم صاحب اور حافظ ہمارے سینئر استاد حافظ محمد نعیم صاحب آپ سب حضرات کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں منا صدیق صاحب بیٹھے ہیں انشاءاللہ سے گزارش کریں گے ان کے لیے دعا کریں اس مسجد کے لیے بھی دعا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کریم کو ایک خوبی سے یاد کیا ہے وہ خوبی اللہ نے اپنی بھی ذکر کی ہے اپنے پاک کلام کی بھی ذکر کی ہے اور اپنے پیغمبر کی بھی ذکر کی ہے اور وہ خوبی یوں تو خیر بہت ساری صفات ہیں جو اللہ نے اپنے لیے ذکر کی وہی قرآن کے لیے ذکر کی وہی اپنے پیغمبر کے لیے ذکر کی ان صفات میں سے ایک صفت حکمت کی ہے اللہ نے قرآن کریم میں 97 مرتبہ کہا کہ میں حکیم ہوں اور اللہ نے اپنی پاک کلام کے متعلق فرمایا کہ یہ کلام یہ کتاب حکیم ہے کتاب حکیم حکمت والی ہے اور اللہ نے اپنے رسول کو جو نعمت دی قرآن کے ساتھ وہ حکمت کی نعمت دی اور جو حیثیت اللہ نے اپنے رسول کو دی وہ حکیم کی حیثیت ہے تو حکمت اتنی بڑی دولت ہے اتنی بڑی نعمت ہے اللہ نے خود اس کی تعریف فرمائی وَمَنْ يُؤْتِ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا پہلی بات یہ اللہ نے ذکر فرمائی کہ حکمت ہاتھ کی کمائی سے نہیں پیسوں کے خرچ کرنے سے نہیں حکمت اللہ کی دین ہے وہ جس کو چاہتا ہے دے دیتا ہے یُؤْتِ الْحِكْمَةَ مَنْ يَشَاءُ اللہ فرماتا ہے جس کو چاہتا ہوں میں حکمت دے دیتا ہوں دنیا کی چکاچوں مال و دولت متاع و اسباب جتنا کچھ ہے اللہ فرماتا ہے کسی کے پاس قارون جتنا خزانہ بھی آ جائے لیکن ایک بات سن لو اٹل حقیقت یہ بنیامین جوانی کے اندر موت کو یاد کر رہا تھا ایک بات اٹل حقیقت ہے قل متاع الدنیا قلیل جتنا کچھ ہے یہ بینک بیلنس یہ عمارات یہ جائیدادیں یہ محلات متاع قلیل ہے قرآن اس کو متاع قلیل کہتا ہے اور جس کو سب سے بڑی نعمت کہتا ہے اللہ اور خیر کثیر کہتا ہے اللہ فرماتے ہیں یہ حکمت ہے یہ خیر کثیر ہے وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا اور جو حکمت دے دیا گیا اللہ فرماتے ہیں وہ بہت کچھ اس کو مل گیا خیر کثیر مل گیا اب خیر کیا چیز ہے اور کثیر جس کو اللہ کثیر کہہ دے دنیا میں ہم کثرت کا معیار یہ ڈالر روپے پیسے کو کہتے ہیں اللہ اس کے متعلق کہتا ہے مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدْ وَمَا عِنْدَ اللَّهِ بَاقٍ جو کچھ تمہارے پاس ہے یہ ختم ہونے والا فنا ہونے والا ہے جو کچھ میرے پاس ہے
वो बाकी रहने वाला है, और जो चीज मेरे पास से आती है उसको बका है, और जो चीज तुम अपने हाथों से बनाते हो उसको फना है। माहिं तकुम यनफत वमाहिं तल्लाही बा, जो कुछ तुम्हारे हाथ में है खत्म होने वाला, जो अल्लाह के पास है वो बाकी रहने वाला। अल्लाह के पास से जो चीज आई वो हिकमत है, यूतिल हिकमत मन यशा, अल्लाह फरमाते ये हिकमत की तकसीम मेरी तरफ से है, ये किसी को पैसे से नहीं मिलती, इक्तदार से नहीं मिलती, किसी को बैंक बैलेंस से नहीं मिलती, मैं जिसको चाहता हूं अता कर देता। यूतिल हिकमत मन यशा, अब अल्लाह कहते हैं इसकी कदर, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इसकी कदर करो। हिकमत कहते किसको है, ये भी तफसील है, उलमा ने लिखी है हिकमत की निस्बत अल्लाह की तरफ हो तो और माना है, हिकमत की निस्बत बंदे की तरफ हो तो और माना है। हिकमत का एक माना दानाई है, एक माना समझ है, एक माना सुन्नत है, एक माना है कि कोई भी काम इल्म के मुताबिक और इल्म के तकाजों के मुताबिक किया जाए, ये हिकमत है। ये हिकमत अल्लाह लुकमान को दे रहे हैं, वलकद आतैना लुकमान अल-हिकमत अनिशकुर लिल्लाह, कि अल्लाह फरमाते हमने लुकमान को हिकमत दी और उसके नतीजे में वो मेरा शुक्रगुजार बंदा बन गया। हिकमत मिली वो शुक्रगुजार बंदा बन गया। अल्लाह ने अपने रसूल को हिकमत दी वो दुश्मन से इंसानों का दोस्त बन गया। हिकमत से कैसे कि अल्लाह के रसूल ने हिकमत का मामला फरमाया, हिकमत के जरिए आपने उस खातून को जो आपको गालियां भी देती है, नामुनासिब जुमले भी कहती है, आपके लिए बददुआएं भी करती है, आप उसके लिए खिदमत बजा ला रहे हैं, उसका सामान उठा रहे हैं, नतीजा ये निकलता है यही खातून जो ये कह रही है कि बेटा मोहम्मद से बच के रहना, अल्लाह के रसूल की हिकमत थी, हिकमत से डीलिंग थी कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम को नसीहत के बाद जब वो ये कहती है कि आप मोहम्मद से जरा दूर रहना, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि जिससे मुझे दूर रहने का कह रही हो मैं वही मोहम्मद तो हूँ। अच्छा आप वही मोहम्मद हैं तो मुझे हाथ आगे करो, अपना हाथ आगे करो, मैं आपके हाथ पे हाथ रख के ये कलमा पढ़ती हूँ, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। ये हिकमत है अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम, इसलिए फरमाते हैं अल-हिकमतु बालतुल मोमिन, हिकमत मोमिन का गुमशुदा माल है, अगर काफिर से भी मिले उससे ले ले। अकीदा इंसान काफिर से नहीं ले सकता, अकीदा लोगे कुरान से, अमल लोगे कुरान और सुन्नत से, लेकिन हिकमत अगर तुम्हें काफिर से भी मिल जाए तो उसको भी ले लो। हिकमत ऐसी नियामत है जो अल्लाह ने सिर्फ मुसलमानों के लिए खास नहीं की, ये काफिर के पास से भी मिल सकती है। इसलिए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम बदर के कैदी ये काफिर थे, अल्लाह के रसूल की कैद के अंदर थे, अपने सहाबा से कहते कि जो तुम में से पढ़े हुए नहीं हैं इन पढ़े हुए कैदियों से इल्म हासिल कर लो। तो अल्लाह के रसूल ने खुद तालीम दी, तो हजरत जैद से फरमाया जैद जाओ तुम यहूदियों की ज़बान सीख के आओ। हजरत जैद फरमाते मैंने 17 दिन में मैंने हिब्रू इब्रानी ज़बान को सीखा, 15 दिन के अंदर मैंने इब्रानी ज़बान को सीखा, जब मैंने सीख लिया मैं अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का इंटरप्रेटर बन गया। अब जो मैं जो खत अल्लाह के रसूल लिखते मैं वो जो कहते मैं वो लिखता, और जो उनकी तरफ से खत आता मैं उसका तर्जमा करके अल्लाह के रसूल को पेश करता। हुजूर ने फरमाया आप सुरियानी भी सीखो, मैंने 17 दिन के अंदर सुरियानी ज़बान को भी सीख लिया। हजरत ज़ैद ये हिकमत जिससे भी मिले, इल्म जिससे भी मिल जाए तुम ले लो। ये इल्म सिर्फ दुनिया का भी इल्म, दुनिया का इल्म भी कीमती होता है, आखरत का इल्म भी कीमती है। अल्लाह ये कहते तुम दुनिया में रहते हुए दुनिया के साथ जब रहो तो उस दुनिया के अंदर भी तुम्हारा इल्म ऐसा हो कि तुम्हें लोग देखकर अशरश कर उठें। ये नहीं कि सिर्फ एक फील्ड के इल्म तक तुम अपने आप को महदूद करो, नहीं बल्कि हमें बहसियत मुसलमान के इंजीनियरिंग के अंदर भी, तिब के अंदर भी, मेडिकल के अंदर भी, हर फील्ड के अंदर हमें एक अच्छे मुसलमान की जरूरत है। एक तो एक आइडिया ये है कि हम मुसलमानों को लेकर
हम अपने दीनी मदरसों के अंदर डाल दें, जो दीनी मदरसों के अंदर आएंगे अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन दीनी मदरसों से इल्म हासिल करके हमारा मुसलमान बच्चा एक अच्छा डॉक्टर के होने के साथ साथ अच्छा मुसलमान भी हो, दीनदार मुसलमान भी हो, एक अच्छा इंजीनियर होने के साथ साथ दीनदार इंजीनियर भी हो, एक अच्छा उस्ताद होने के साथ साथ दीनदार उस्ताद भी हो, हर फील्ड के अंदर दीन की रोशनी वाला इंसान जाए। हजरत अली मुर्तजा जिनका इसी महीने योम शहादत है, अल्लाह ने उनको हिकमत और इल्म वो दिया था कि दुनिया हैरान हो, इसलिए बाबुल इल्म कहा अना मदीनतुल इल्म वालियुन बाब हुआ, ज़ईफ हदीस है लेकिन माना इसके अंदर और सही है, माने के तो अल्लाह ने उनको इल्म दिया था, और क्यों ना मिलता, अभी बच्चे थे, अभी बच्चे थे, कोई अपने बच्चे को किसी मदरसे में किसी यूनिवर्सिटी में कोई जनाब ब्रिटिश स्कूल के अंदर कोई अमेरिकन स्कूल के अंदर डालता है कि हमारा बच्चा लायक हो जाए, कुर्बान जाऊं उन हस्तियों पर जिन्होंने अपने बच्चों को इल्म सीखने के लिए अल्लाह के रसूल के पास भेजा। ये अभी 10 बरस के थे कि इस्लाम कबूल किया, क्यों कबूल किया कि अल्लाह के रसूल की सोहबत थी, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के बिस्तर पर हिजरत की रात को सोए और तमाम गजवात में अल्लाह के रसूल के साथ रहे, आपके शब को देखा, आपके दिन को देखा, आपकी सुबह और शाम को देखा, आपके जंग और अमन को देखा, नतीजा ये हुआ कि जो हिकमत अल्लाह ने अपने हबीब को दी थी उसका कुछ हिस्सा हजरत अली मुर्तजा को भी मिला, और फिर ऐसा मिला कि दुनिया हैरान होती। रियाजी के मसाइल चुटकली में जिस तरह हम कहते हैं ऐसे ही हल कर देते थे। एक शख्स आया कहने लगा, बल्कि खातून आई कहने लगी, अमीरुल मोमिनीन मेरा मसला हल कीजिए, मेरा भाई फोत हुआ है, 600 दिरहम छोड़ के गया है, मेरे हिस्से में सिर्फ एक दीनार आया, 600 दीनार छोड़ के गया है, मेरे हिस्से में सिर्फ एक दीनार आया है, ये कैसे हो सकता है, ये मेरे साथ ज्यादती हुई। हजरत अली मुर्तजा ने थोड़ा तवक्कुफ किया, कहा मुझे ये बताओ हमारा मरने वाला भाई अपनी बेवा छोड़ के गया है, जी छोड़ के गया है, अपनी दो बेटियां छोड़ के गया है, जी छोड़ के गया है, 12 भाई हैं तुम्हारे, कहने लगे जी मेरे 12 भाई हैं, अच्छा तुम्हारे अगर 12 भाई हैं और उस मरने वाले की एक बेवा है और दो बेटियां हैं तो तुम्हारे हिस्से में आता ही एक दीनार है, कैसे? कहा तुमने कुरान नहीं पढ़ा, कुरान कहता है وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُنَّ وَلَدٌ فَإِنْ كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ، और आगे क्या है, فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْنَ مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ، فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُمْ مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ، अगर किसी खातून का शोहर फोत हो जाए और उसकी औलाद हो तो फिर इस खातून को आठवां हिस्सा मिलता है, और अगर किसी की नरीना औलाद नहीं है, दो बेटियां हैं, कुरान कहता है सुनसान के दो तिहाई उनको मिलेगा। अब एक ने अगर एक मर्द ने एक इंसान ने अपनी विरासत में 600 दीनार छोड़े हैं तो 600 दीनार का आठवां हिस्सा कितना बनेगा? रियाजीदान बैठे हैं आप, 600 को तकसीम करो 8 पे, ये 75 तो बेबी के हो गए, और 2/3 तीन हिस्सों में 600 को तकसीम करो 400 बन जाएगा, 400 बेटियों का हिस्सा हो गया, और 475 ये निकल गया, बाकी कितने बचे? सुलुसा कितना बनता है 600 का? 125 बचिए। तो एक बेवा है, दो बेटियां हैं और 12 भाई हैं, 475 बन गया, 400 बनता है 200 रुपए का, और 100
उसने वसीयत की है। कहते हक बनता है ना वसीयत करने का, तो वसीयत के बाद बाकी बचे हैं 25, 25 में से उसने कहा 12 तुम्हारे भाई हैं तो दो दो उनको मिलेगा और एक एक दिनार तुम्हारे हिस्से में आ गया। तो ये है तकसीम। लेकिन उसने सिर्फ इतना आके बताया, इतना आके कि मेरा भाई फूत हो गया है और मेरे हिस्से में एक आया है। हजरत अली ने फरमाया ये तकसीम है। उसने कहा ऐसी बात, वालदा का हिस्सा कितना बनेगा? छठा हिस्सा, 100 बनेगा ना। हाँ, यूं तकसीम थी कि एक तुम्हारी बेवा, एक उस मरने वाले की बेवा और एक वालदा। बेवा को 75 मिल गया, वालदा को 100 मिल गया और दो बेटियों को 400 मिल गया, बाकी बच गए 25 और दो दो भाइयों को मिल गया और एक बहन है, इसको एक दिनार मिल गया। इसी तरह एक और वाक्या भी आता है हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। कहने लगे कि आदमी ने, मरने वाले ने कहा कि भाई ये मेरा माल है, इसको इस तरह तकसीम करो, ये तीन आदमियों को देना है, एक को आधा देना है, दूसरे को तिहाई देना है, तीसरे को नवा हिस्सा देना है, और जो छोड़ के जा रहा है वो है 17 ऊंट। अब 17 ऊंट का आधा हो नहीं सकता, या तो उसकी कीमत लगाई जाए, और तिहाई भी नहीं हो सकता, 17 के 3 हिस्से भी नहीं हो सकते, और नवा हिस्सा देना, 9 हिस्से भी नहीं हो सकते। परेशान है लोग, कैसे तकसीम करें। हजरत अली मुर्तजा के पास आए, हजरत अली मुर्तजा ने कहा ये मेरा ऊंट है, इसको इसके साथ मिला दो। अब कितने हो गए? 18 हो गए। अब 18 का आधा कितने होते हैं? 2, 9 हो गए। कहा 9 एक को दे दो जिसको कहा था कि आधे देने हैं। 18 के 3 हिस्से करो कितने बनते हैं? 6 दूसरे को दे दो, बाकी कितने बच गए? 3। नवा हिस्सा कितना बनता है? 3 बनता है, तो 3 उसको मिल गए, एक बच गया। उसने कहा मेरा ऊंट मुझे वापस कर, मेरा ऊंट मुझे वापस कर दो। उसने कहा था कि इन 17 में से आधे एक को दे दो, तिहाई दूसरे को दे दो और नवा हिस्सा तीसरे को दे दो। एक ऊंट अपनी तरफ से मिला के तकसीम कर दिया, 9 एक को मिल गए, 6 दूसरे को मिल गए और 3 तीसरे को मिल गए, दो मिल गए। नवा हिस्सा दो बनता है, 2 दूसरे को मिल गए, एक बच गया। उन्होंने कहा मेरा ऊंट मुझे वापस कर दो। ये तकसीम है। तो अल्लाह ने ये हिकमत की दौलत अपने रसूल को दी और फिर आपकी विसादत से सहाबा इकराम को मिली और फिर आज भी उसी चीज की जरूरत है। इसलिए दाई को कहा गया उद्दू इला सबील रब्बी कबील हिकमा, कि अगर अल्लाह की तरफ बुलाना हो तो हिकमत के साथ बुलाना, कहीं ऐसा ना हो कि वो बोझ महसूस होने लगे, कहीं ऐसा ना हो कि वो समझे कि रोजाना ऐसी बातें करते हैं, छोड़ो कोई और बात करते हैं ना। पहले तलब पैदा हो, उनको अपने करीब करो, फिर उनको अल्लाह का पैगाम दो। अल्लाह का पैगाम तीन थी, उदो इला सबील रब्बी का बिल हिकमा। सुमामा बिन नसार एक काफिर अल्लाह के रसूल अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के साथ ज्यादती की और जमात पर हमला किया, मरवा दिया, पकड़ा गया, हुजूर के पास है, हुजूर ने कहा बांध दो मस्जिद नबी के एक पिलर के साथ, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखे दुश्मन को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई कैद खाना अपनी जिंदगी में नहीं बनाया, ये याद रखना। हुजूर ने जंगें लड़ी हैं और बास ने लिखा है 18 गजवात थे, बास ने कहा 22 गजवात थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत की, कैदी भी पकड़े लेकिन किसी कैदी को जेल के अंदर बंद करके नहीं रखा सब। और ये इस्लाम का थोड़ा इम्तियाज है। और इन कैदियों को सहाबा इकराम को कहा कि तुम अपने घरों के अंदर रखो ताकि तुम्हारा उठना बैठना देखें, तुम्हारा खाना पीना देखें, तुम्हारे अखलाक देखें,
हैं ये कैदी, लेकिन ये हमारे मेहमान हैं। जो तुम खुद खाओ वही इनको खिलाओ, जो खुद पहनो वही इनको पहनाओ, तुम इनके साथ अच्छा सलूक करो। और ये हिकमत थी अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की कि जब ये रिहा हो के गए तो इनमें से बेशतर वो थे जो बाद में वापस आए और कहने लगे अल्लाह के रसूल हमें अपने दामन रहमत में जगह दीजिए। ये अल्लाह के रसूल की हिकमत थी कि दुश्मन भी दोस्त बन गए। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने आपकी अहलिया है हज़रत उम्मे सलमा, सुलह हुदैबिया का मौका है और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने दुश्मन के साथ मुआहदा किया है, इत्तेफाक किया है कि इस साल हम हज उम्रा नहीं करेंगे, एहराम की हालत में एहराम से हम निकल जाएंगे, अपने जानवर ज़िबा करेंगे, आइंदा बरस आएंगे अपनी उम्रा की कजा करेंगे। सहाबाए किराम के पांव तले जमीन निकल गई, कैसा फैसला हो गया, जब हम 313 थे अल्लाह ने हमें कुव्वत दी, हमें फतह दी, आज हम 1400 की तादाद में हैं और अल्लाह की मदद हम एहराम की हालत में हैं और फिर हम वापस चले जाएं, मक्का के करीब पहुंच चुके हैं, हुदैबिया के मकाम पर हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जाओ तुम अपने सर मुड़ाओ, तुम अपने जानवरों को ज़िबा करो, अपने सर मुड़ाओ, मगर कोई अमल नहीं कर रहा, तुम खुद हैं इनकार भी नहीं कर रहे। सहाबाए किराम की शान नहीं थी कि अल्लाह के रसूल के हुक्म की खिलाफ वर्जी करें, लेकिन हुक्म पर अमल करने में ताखीर हो रही है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये गैर मुतवक्के ये अंदाज देखा तो आप अपने खेमों में तशरीफ ले गए। उम्मे सलमा अपनी अहलिया से कहा माजरा ये है, मैं इनको कहता हूँ जानवर ज़िबा करो, अपने बाल मुंडाओ और एहराम उतारो, मगर ये अमल नहीं कर रहे। हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा हम सब की माँ मशवरा दिया, कहने लगे अल्लाह के रसूल आप मत कहें उन्हें, आप मत कहें, आप बाहर जाएं, अपने हिजाम को बुलवाएं और अपना अपना बाल कटवाएं और फिर अपने एहराम को उतारें, फिर देखें कि ये आपकी पैरवी करते हैं कि नहीं करते। अल्लाह के रसूल ने ऐसा किया, खैमे से बाहर आए, अब जानवर ज़िबा किया, अपने खैम अपने हिजाम को बुलवाया, अपने बाल कटवाए, जैसे ही अल्लाह के रसूल को देखा हर सहाबी ने अपने बाल कटवाने शुरू कर दिए। ये हिकमत थी, तो हिकमत के जरिए आप दुनिया में रहें और हिकमत के साथ डील करें। हर चीज हर कहते हैं टिट फॉर टैट नहीं, ईंट का जवाब पत्थर से नहीं, बल्कि हिकमत से दें। दुश्मन को उसके इरादों में नाकाम कर देना ये असल में फतह होती है। दुश्मन को ताकत के जरिए शिकस्त देना मकसूद नहीं होता। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने खंदक में जंग नहीं लड़ी, 10,000 का लश्कर लेके आए, अल्लाह ने जिस तरह बदर में हुजूर की और सहाबा की मदद की, आसमान से फरिश्ते उतारे, अल्लाह इस वक्त भी उतार सकता था, सहाबा इकराम में जज्बा भी था, मगर नहीं, अल्लाह के रसूल ने कहा मैं अपनी जमात को भी महफूज और उसकी हिफाजत का एहतमाम करूंगा, अपने मदीना शहर की भी हिफाजत करूंगा, वो जिन इरादों के साथ आए हैं अल्लाह उनको उनके इरादों में इस अंदाज से नाकाम करेगा कि मुझसे अल्लाह के पैगंबर से खंदक खुदवाई। हजरत सलमान फारसी ने मशवरा दिया, खंदक खुदवाई, दुश्मन आया, डेरे लगा के बैठा रहा, खेमे लगा के बैठा रहा, बैठे बैठे अल्लाह ने हवा भेजी, खेमे उड़ गए, दुश्मन को उनकी सफों के अंदर इख्तलाफ नुमा हो गया और वो इस तरह अपने इरादों में नाकाम होके बगैर जंग किए वापस चले गए। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिम्मत। तो आप घर के अंदर हिकमत की जरूरत है, लड़ना या थानेदारी जमाना बीवी पर या अपने बच्चों पर रोक झाड़ना मकसूद नहीं होता, हिकमत के साथ प्यार के साथ दानाई के साथ इस तरह सलूक करें कि वो आपके फर्मा बरदार भी रहें और अपनी कमजोरी और कोताही को समझ भी जाएं। उस्ताद भी शागिर्दों के साथ हिकमत के साथ, इमाम मुक्तदियों के साथ हिकमत के साथ, एक दाई जिनको बुला रहा है वो हिकमत के साथ, तो हिकमत मोमिन का गुमशुदा माल है, आज इसकी हमें ज़रूरत है। हिकमत और दानाई की ज़रूरत है, गुफ्तगू में हिकमत की ज़रूरत है, मामलात में हिकमत की ज़रूरत है, ताल्लुकात में हिकमत की ज़रूरत है, और यही कुरान का दर्स है। अल्लाह कहते हैं मैं भी हकीम हूँ,
जब फरिश्तों ने ये सवाल उठाया था अल्लाह के लिए कि या अल्लाह अतजअल फीहा मन युफसिदु फीहा व यस्फिकु दिमा, तू आदम को खलीफा बना के दुनिया जमीन के अंदर भेज रहा है, ये तो खून बहाएगा, इसके अंदर तो हवस तूने रख दी है, ख्वाहिशात रख दी है, ये खून बहाएगा, फसाद करेगा। अल्लाह ने फरमाया मैं जानता हूं तुम नहीं जानते। उस पर फरिश्तों ने कहा था कालू सुभान ला इल्म लना इल्ला मा 'अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम, या अल्लाह तू अलीम भी है हकीम भी है। दो सिफतें अल्लाह ने इकट्ठी जिक्र की हैं, एक अलीम के साथ हकीम को और दूसरा अजीज के साथ हकीम का जिक्र फरमाया। अजीज कहते हैं गालिब और जबरदस्त को, अगर किसी के पास ताकत है गलबा है और हिकमत नहीं तो वो अपनी ताकत के साथ भी फेल हो जाता है। इसलिए जहां अल्लाह ने अपनी सिफत अजीज का जिक्र किया वहां हकीम का भी जिक्र किया कि मैं ताकतवर जरूर हूं, मैं चाहूं तो हवाओं को हुक्म दूं हवा इंसानों को तबाह कर दे, मैं चाहूं तो पानी को हुक्म दूं कि पानी गरकाव कर दे, मैं चाहूं तो पत्थरों को हुक्म दूं वो बारिश की तरह बरसने लग जाएं, लेकिन मैं अजीज होने के साथ साथ हकीम भी हूं कि किसको मैंने सजा का सजा देनी है और किसको मैंने सजा से बचाना है, किसको मैंने मैंने कुव्वत देनी है और किससे मैंने कुव्वत लेनी है, किस कौम को मैंने इज्जत देनी है और किस कौम को इज्जत छीन कर उसको सबक सिखाना है। अल्लाह फरमाते मैं अजीज हूं, मेरी कुव्वत का इजहार हिकमत के साथ होता है, किसी के मुतालबे के साथ नहीं होता। मुशरिकीन ये कहते थे अम्तिर अलैना हिजारतम मिनस समा, पैगंबर आप बार बार हमें डराते हो, बार बार हमें डराते हो, अगर हमने अल्लाह की वहदानियत को ना माना, इन बुतों की इबादत को ना छोड़ा तो हम पर पत्थर बरसेंगे, जरा बरसाए ना पत्थर। अल्लाह फरमाते मैं अजीज हूं, लेकिन सिर्फ अजीज नहीं हकीम हूं, इन्नहु वल अजीजुल हकीम, मैं जानता हूं कि मुझे कब पत्थर बरसाने हैं, किन लोगों पर बरसाने हैं, किस वक्त में बरसाने हैं। अम्तिर अलैना हिजारतम मिनस समा, अभी इतना भी अज़ाब अलीम, या कोई अज़ाब लेके आओ। अल्लाह ने फरमाया मैं अज़ाब भेजता हूँ, लेकिन अज़ाब को दूर करने वाली दो चीज़ें हैं, जब तक दो चीज़ें हैं मैं कभी अपना अज़ाब नहीं भेजूंगा। मैं अज़ाब मुतालबों पर नहीं भेजता, यह चैलेंज करने पर मैं अज़ाब नहीं भेजता। दो सूरतें हैं, एक ये कि अंत फीहिम, ऐ पैगंबर जब तक आप इन लोगों के अंदर हैं मेरा अज़ाब कभी नहीं आएगा, और दूसरा जब तक ये लोग इस्तग़फ़ार करते रहेंगे मैं अपने अज़ाब को रोके रहूंगा। जब इस्तग़फ़ार करना छोड़ देंगे तो फिर अल्लाह का अज़ाब आएगा, अगर वो अल्लाह के अज़ाब के मुस्तहिक़ हुए। अल्लाह ताला मुझे और आपको कुरान की हिकमत और दानाई समझने की तौफीक नसीब फरमाए, और कुरान पूरा का पूरा हिकमत है और अल्लाह के रसूल की हर हर सुन्नत ये हिकमत है। अल्लाह हमें इस हिकमत को और इस नेमत को की कदर की तौफीक नसीब फरमाए और इसके मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। हमारी नहीं बला सलामी सलामी लिकौमिन किरामी बदौ फिल्ज़लामी।